आईबी कंपनी का वॉशिंग मशीन है फ्रंट लोड। इसका जो प्रॉब्लम था, इसका आगे का ड्रम था वो लबड़ पे सट रहा था और प्रॉपर तरीक़े से इसका ड्रम नहीं घूम रहा था। तो हम लोग जब जा करके चेक किए तो हम लोग को पूरा मशीन डिसमेंटल करना पड़ा और तब जा करके पता चला कि इसका जो गैस्केट होता है वो पूरा ख़राब हो गया था, जिसका वजह से पूरा ड्रम में सट रहा था और उसके वजह से ड्रम प्रॉपर तरीके से नहीं घूम रहा था। तो हम लोग गैस्केट वाला काम कंप्लीट कर दिए। तो उसके बाद जब ड्रम खोले तो देखे ड्रम में बहुत ज़्यादा गंदा था, कचड़ा भी बहुत ज़्यादा जमा हुआ था। तो फिर हम लोग ड्रम को बाहर की तरफ निकाल करके बाथरूम में लेके गए और उसको पूरा ब्रश से प्रॉपर तरीके से साफ़ करने लगे, जिससे कि उसमें जो भी कचड़ा रहेगा वो कचड़ा पूरा साफ़ हो जाएगा और ड्रम भी हल्का चलेगा और स्मूथ चलेगा।